आज 1 मार्च है और फ्राइडे जुम्मे का दिन है। तो भाई अभी सोचा था कि नमाज़ पढ़ने के लिए जाऊँ, पर बारिश बहुत तेज़ शुरू हो गई है यहाँ पे। अब देखते हैं कि छतरी वतरी लेके जाता हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए, और बारिश स्टार्ट हो चुकी है। और ये देखें भाई, बड़ा अच्छा मौसम हो रहा है। अब अल्लाह खैर करे। ये देखते हैं कितनी तेज़ बारिश होती है, कितनी तेज़ नहीं होती है। बाकी भी जिस जिस इलाकों में बारिश हो आप कमेंट्स करके बताएं कि भाई कहाँ कहाँ तेज़ बारिश हुई है आज के दिन और कहाँ नहीं हुई है, क्योंकि खबरों में तो बताया हुआ था कि बारिश बहुत तेज़ होगी। आप देखते हैं जी कि क्या सिचुएशन रहती है। तो जी ये बाहर का कुछ इस तरह का मंजर है जी। बहुत अभी तो नॉर्मल बारिश हो रही है, हम आगे देखते हैं कि तेज़ होती है कि नहीं होती। तो फिर हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, और जितना ज़्यादा हो सके सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।